बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरीने एयरलाइंस में एज अ एयर होस्टेस जॉब्स हैं, लेकिन बात यह है कि पहले इनकी वेबसाइट के ऊपर यहाँ पर एयर होस्टेस शो हुआ करता था, लेकिन बाद में इन्होंने कैबिन क्रू के नाम से जो है ना इसका चेंज कर दिया, क्योंकि एज अ एयर होस्टेस फिर उसमें यह था कि उनको सिर्फ फ़ीमेल को हायर करना था, लेकिन एज अ कैबिन क्रू यूज़ करते हुए वो मेल्स को भी जो है उनकी डेजिग्नेशन के अकॉर्डिंग हायर कर सकते हैं। इसलिए उन्होंने फिर जो है वो एयर होस्टेस का नाम रिमूव करके यहाँ पर कैबिन क्रू का नाम रखा है। ठीक है, तो यानी कि ये जॉब फिल वक्त ये जॉब है, ये फ़ीमेल के लिए है, फ्रेश के लिए। इसमें किसी किस्म का कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। जेंडर फीमेल, क्वालिफिकेशन बैचलर्स, मिनिमम बैचलर्स, हाइट 5 फीट 2 इंच, एज लिमिट 25 ईयर्स मैक्सिमम। स्पोकन प्रोफिशिएंसी फ्लुएंट इन स्पोकन इंग्लिश एंड उर्दू, यानी कि आपको इंग्लिश और उर्दू आने में जो है वो अच्छी तरह आनी चाहिए बोलने में। वेट एज पर बॉडी मास इंडेक्स। एप्लीकेशन डेडलाइन इसकी 31 जनवरी जो है वो अप्लाई करने की लास्ट डेट है, और अभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक कर दें अप्लाई करने के लिए। यहाँ पर आपको क्या करना है, पोस्ट अप्लाइड फॉर कैबिन क्रू फ्रेश, अपना नाम बताएं, मिडिल लास्ट नेम बताएं, जेंडर बताएं फीमेल, अपनी हाइट बताएं, CNIC बताएं, डेट ऑफ बर्थ बताएं, करंट रेजिडेंस बताएं कि आप कहाँ रह रहे हैं। ठीक है, अगर विलिंग टू रीलोकेट, अब देखिए ऑब्वियसली एयरपोर्ट के लिए अगर जॉब करनी है तो फिर रीलोकेशन तो होनी है, तो आपको यहाँ पे यस करना होगा। मैरिटल स्टेटस शादीशुदा है या नहीं वो यहाँ पे आप मेंशन करेंगे। विडो, डिवोर्स, विडो, वट एवर यू आर, जस्ट मेंशन है। एक्सपीरियंस बताएंगे, क्योंकि ये फ्रेश के लिए है तो आप इसमें फ्रेश कर देंगे, नो एक्सपीरियंस। लेकिन अगर आपका इस जॉब के रिलेटेड कोई एक्सपीरियंस है तो आप मस्ट शो करें। ठीक है, लास्ट सैलरी आपने कोई जॉब की हुई है पहले तो उसका जो है वो बता दें। PKR कितनी अमाउंट आप ले रहे थे, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन अब कितनी है, लाइक मास्टर्स है वो यहाँ पे बता दें। ईमेल लिखें, अपनी मोबाइल नंबर बताएं, लैंडलाइन बताएं। अब नॉट अ रोबोट, इसके ऊपर क्लिक करें और नेक्स्ट में चले जाएँ। ठीक है, इसी तरह आपने रेस्ट ऑफ द प्रोसीजर आपने फॉलो करना है और आप इसमें अप्लाई कर देंगे। अब मैं आपको बता देता हूँ कि क्या है। प्लीज़ फॉलो 2 मैंडेटरी स्टेप्स फॉर सक्सेसफुल जॉब एप्लीकेशन। फॉर एग्जाम्पल, नंबर 1, प्रोवाइड बेसिक इन्फॉर्मेशन थ्रू दिस फॉर्म। आपने क्या करना है कि ये बेसिक इन्फॉर्मेशन जो आपको यहाँ पे मेंशन की गई है, जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, लाइक पोस्ट अप्लाइड है, योर पर्सनल नेम है, जेंडर, हाइट, कंप्यूटराइज्ड नेशनल आइडेंटिटी कार्ड हो गया, डेट ऑफ बर्थ एंड रेस्ट ऑफ द इन्फॉर्मेशन ऑल्सो मेंशन हियर। नेक्स्ट वन, नंबर 2, अपलोड योर लेटेस्ट पासपोर्ट साइज पिक्चर एंड द लेटेस्ट CV। आपका पासपोर्ट मस्ट होना चाहिए, क्योंकि व्हेन यू आर गोइंग टू ट्रैवल फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस विया एयरलाइंस, यू मस्ट हैव पासपोर्ट साइज़। उसके बाद आपका CV। ठीक है, इसके लिए जो है CV को आप जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि CV में आपकी सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती हैं, लाइक आपका कॉन्टैक्ट नंबर, आपका एड्रेस, आपका नाम, पता, ईच एंड एवरीथिंग, आपकी क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, रेजिडेंशियल, टेम्परेरी एड्रेस, परमानेंट एड्रेस एंड ऑल इन्फॉर्मेशन। ठीक है, डू नॉट अप्लाई मोर देन वंस, एक से ज़्यादा दफ़ा आप इसमें अप्लाई ना करें। यू विल बी कंटेक्टेड ओनली इफ़ यू आर शॉर्ट लिस्टेड। अगर आप शॉर्ट लिस्ट होते हैं तो फिर आपसे कॉन्टेक्ट किया जाएगा। मज़ीद कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछें। अल्लाह हाफिज़।